स्कूल की एग्जाम खत्म हो चुकी है तो बच्चे क्या करेंगे? टीवी देखेंगे। आप क्या करेंगे? आईपीएल देखेंगे। तो एसएस मोबाइल आपके लिए लेकर आ चुका है खुश खबर। स्मार्ट टीवी सिर्फ 4,999 रुपए में मिल रहा है। ये मजाक नहीं, ग्रैंड लॉन्च ऑफर है। 16-17 अप्रैल सुबह 10 बजे से स्मार्ट टीवी पर चल रहा है बिगेस्ट धमाका ऑफर। 32 इंच स्मार्ट टीवी, इसकी एमआरपी है 19,999 रुपए। हमारा ऑफर प्राइस है 10,999 रुपए और इसके साथ में 4,999 का 40 वैट साउंड बार फ्री मिल रहा है। तो इसकी इफेक्टिव प्राइस हो चुकी है सिर्फ 5,999 रुपए। 43 इंच स्मार्ट टीवी जिसकी एमआरपी है 29,499 रुपए और इसका ऑफर प्राइस होगा 17,999। इसके साथ 6,999 रुपए का 18 वैट साउंड बार फ्री मिलेगा। इसकी इफेक्टिव प्राइस होगी सिर्फ 10,999 रुपए। मी, TCL, सैमसुई, आईटेल सारे ट्रस्टेड ब्रांड एक ही जगह मिलेंगे और 20,000 रुपए का साउंड बार विद वूफर सिर्फ 5,500 रुपए में। तो देर किस बात की? 16-17 अप्रैल को आ जाना एसएस मोबाइल चिखली में, शकुंतल कमर्शियल कॉम्प्लेक्स, गेट नंबर 68, देहू आळंदी रोड। आप भी खुश और आपके बच्चे भी खुश। टीवी अपग्रेड करो और घर को थिएटर बना दो।